मेरे दुश्मन भी पबजी प्लेयर जैसे हैं, सिर्फ नाम खतरनाक है, हरकतें बोट वाली हैं। किसी ने हमसे पूछा कि इतना फ्री फायर में खोए क्यों रहते हो, कि किसी ने हमसे पूछा कि इतना फ्री फायर में खोए क्यों रहते हो, तो हमने भी मुस्कुरा के कह दिया कि किसी के दिल से खेलना हमें आता नहीं और फ्री फायर हमसे दूर जाता नहीं। कि फ्री फायर गेम बहुत बेकार गेम है। फ्री फायर गेम से बेकार गेम कोई है ही नहीं। क्या कहा कि फ्री फायर गेम बेकार है? अरे बेटा, तुम्हें नहीं पता कि छोटे बच्चों से लेके बड़े बड़ों का भी बेस्ट यार है? और हमारा फ्री फायर ही नहीं बल्कि तुम्हारा पबजी भी एकदम घटिया और बेकार है, और इसीलिए अभी इंडिया में एंड और एक्सपायर है। पबजी ये कोई छोटा नाम नहीं है, और जो लोग कहते हैं पबजी खेलना बहुत आसान है, बेटा घर बैठ के लूडो खेलो, ये बच्चों का काम नहीं है। फ्री फायर वाले लगा दो आग, कि फ्री फायर वाले लगा दो आग और दुनिया को बता दो आप ही हो सबके बाप। हम पबजी वाले दोस्त, पबजी वाले झुकते नहीं, झुकाते। और क्या बोला रहे फ्री फायर वाले नुबड़े, कि फ्री फायर वाले झुकके नहीं खेलते? तो तुम रास्ते पे जो दीवार बनाते हो वो पेंटिंग के लिए बनाते हो क्या? अरे ओए पबजी वाले नल्ले, क्या बोला? पबजी वाले झुकते नहीं, झुकाते। असल में बेटा पबजी वाले कुत्ते, काटते नहीं भोंकते। और क्या बोला बेटा, हम दीवार पेंटिंग के लिए बनाते। बेटा हमारे फ्री फायर में तुम्हारे जैसे डरपोक नहीं है जो जंगल में जाके चूहे की तरह बिल में छुप के बैठे। और बेटा जो तू दीवार बोल रहा है ना, उसे दीवार नहीं कहते, ग्लूवाल कहते। पहले बोलना सीख, उसके बाद वीडियो बनाना। ज्यादा प्रो होने का घमंड मत दिखाया कर, रिवाइव मांगने पर इनकार कर दूंगा। और ये जो मुझसे भिखारियों की तरह तू ओम मांगता है, बेटा दुश्मन से पहले तुझे मैं मार दूंगा। मुझे फ्री फायर की सहरी बनाता देख के पबजी वालों का दिल घटता जाएगा, और मैं ट्रेन की तरह जा रहा हूँ अपनी मंजिल की तरफ, जो भी आएगा सामने कटता जाएगा। जब मुझे जिंदगी समझ आई तो मैंने अपनी मंजिल चुन ली थी। जब पता होता ना कोई किसी का नहीं है भाई, अपने दम पे जो भी है। कि जब मुझे जिंदगी समझ आई तो मैंने अपनी मंजिल चुन ली थी, और आजकल चर्चा है लोगों में मेरे चुप रहने का। अरे जब बोलता तब कौन सा तुमने सुन ली थी? जब मेरे साथ थी कहती थी कि पास रहा करो, दूर जाके क्यों सता रहे हो मतरमा, एक बात बताओ। अब डायलॉग चेंज कर लिया, नए वाले को भी ऐसे ही पागल बना रहे हो। माना मुझे जीतने का शौक है, पर हार भी मैं बड़े शौक से चखता हूँ। और बेटा जिनके दम पर तुम उछलते हो, याद रखना उन्हें मैं अपने जूते के नीचे रखता हूँ। फायर वाले लगा दो आग, कि फ्री फायर वाले लगा दो आग और दुनिया को बता दो आप ही हो सबके बाप।